वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम अंसली है। अंसली, पहला टेस्ट है। अच्छा, एक क्वेश्चन आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि माउस को किसने इन्वेंट किया है? डॉगलस सिंगलबर्ड ने। ठीक है, वेरी गुड, शाबाश। ठीक है बेटा, स्टार्ट करें। शाबाश। ना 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 बच्चों, भाई ठीक कर दो ये भी। ओहो, रुक जाए। 35। यस जी, 35 स्कोर है आपका बेटा। इस हिसाब से आपको 25 में से 15 नंबर दिए जा रहे हैं। अंसली, थैंक यू बेटा।